मॉडल प्रिंस नरूला ने रियलिटी शो बिग बॉस का 9वां सीजन जीत लिया है। वहीं ऋषभ सिन्हा इसके रनर अप रहे। प्रिंस को 35 लाख रुपए की प्राइज मनी बिग बॉस की ओर से दी गई है। बता दें कि प्रिंस और ऋषभ के अलावा मंदना करीमी और रोशेल मारिया राव भी फाइनल में पहुंची थी, लेकिन वो पीछे रह गयी। फिनाले का इवेंट लोनावला में हुआ। इस मौके पर शो के पार्टिसिपेंट कीथ और रोशेल मारिया राव ने सिजलिंग परफॉर्मेंस भी दी, जिसमें इस रियल लाइफ कपल की अमेजिंग केमिस्ट्री देखने को मिली है। खैर, अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की चटपटी न्यूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। बाय बाय।